गाड़ी चाहे कितनी भी महंगी हो, अगर उसकी मेंटेनेंस सही ना हो तो वो रास्ते में कभी भी धोखा दे सकती है। आज हमारे पास आई है टोयोटा प्रियस 1.5 जो कि ना एवरेज दे रही थी ना सही पिकअप पकड़ रही थी। कस्टमर ने कहा कि मैं इसको लंबे टूर पर लेके जाने लगा हूँ, तो आप मुझे गाड़ी को ऐसे सेट कर दो कि रास्ते में कहीं धोखा ना दे। हमने चैलेंज एक्सेप्ट किया और जब इसकी टोटल बॉडी खोली तो ऐसी हालत थी कि इंजन सांस भी नहीं ले पा रहा था। हमने इसकी कंप्लीट इंजन ट्यूनिंग की और साथ ही साथ हाइब्रिड बैटरी भी खोल ली। बैटरी और कूलिंग फैन मिट्टी से पूरी तरह चोक थे, जिनकी कंप्लीट सर्विस की गई, कार्बन साफ किया और वीक सेल को रिप्लेस किया गया। अब ये गाड़ी पीक परफॉर्मेंस के साथ किसी भी पहाड़ या लंबे रास्ते के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर आप भी अपनी गाड़ी की परफॉर्मेंस से कंप्रोमाइज नहीं चाहते तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट करें और उसके बाद अगर हो सके तो पेज को फॉलो करना मत भूलें। इसी के साथ हमें इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।